दोस्तों ये लिस्ट हो गया, इनको लिस्ट बोलते हैं, नंबर लिस्ट है ना। डिस्क इनको ऑलरेडी प्रॉब्लम है और इसको लिस्ट बोलते हैं। एक साइड पेशेंट है ना जो झुक जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से बिल्कुल खड़े रहिए आप, जैसे बिल्कुल नॉर्मल खड़े रहिए जैसे। हाँ, इस पोजीशन में है। अब देखते हैं कैरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट के बाद इनका कितना बेनिफिट मिला है और कितना जो इसको पहले से पोजीशन का सही हुआ है। ठीक है, चलिए। आप ऐसे ही पकड़, हाथ पकड़ लिए मैंने से। हाँ, ठीक। अब उस आप नहीं बोलिए, आप क्या होते हैं। चलिए उठिए। हाथ ऑलरेडी आपका जाम था ना। हाँ, ऐसा तो नहीं है, ऐसा नहीं है। सामने देखिए, सामने देखिए।
अब देखो ये पहले से कैसे सीधा बिल्कुल बढ़िया से चलिए। हाँ, पहले से कैसा लग रहा है आपको? पहले से बेटर लग रहा है। दर्द कम हुआ? दर्द, हाँ, हाँ दर्द। पहले से आप जो टेढ़ा थे आप सीधा हो गया, तो बिल्कुल सीधा हो गया था। हल्का सा रही है, ठीक है, कोई बात नहीं है। तो दोस्तों आपको पहले वीडियो में देखे थे कैसे चल रहे थे, लिस्ट बोलते हैं इसको, लंबर लिस्ट हो जाता है डिस्क में ज़्यादा कंप्रेशन होने की वजह से और गलत एक्टिविटी में बैठने की वजह से वो नर्व का दबाव कुछ ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से इनको ये एक तरफ पेशेंट्स लिस्ट हो जाता है, इस तरह से भाग जाता है। तो देखा कैरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट करने के बाद कितना जल्दी इनको इम्प्रूवमेंट हुआ है। तो और इनको घर पर भी एक्सरसाइज बतानी है और ये कुछ दिन करेंगे, ये ठीक हो जाएंगे। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए।